हेलो फ्रेंड्स, आज हम बताने वाले हैं मोनोसेफो 50 mg सस्पेंशन सिरप के बारे में। इसका फार्मूला है सेफोडॉक्सिम ओरल सस्पेंशन आईपी। ये इसमें पाउडर होता है और वाटर डिस्टिल वाटर होता है। इसको खोल के उसमें मिला के तब बच्चों को दिया जाता है। इसका प्रयोग बता दें, सभी तरह के इन्फेक्शन बच्चों के लिए सबसे अच्छी एंटीबायोटिक दवा है, जैसे निमोनिया, टाइफाइड, बच्चों के बुखार, सर्दी, खांसी, स्किन इन्फेक्शन, यूरिन इन्फेक्शन को दूर करे। इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है।